हेलो फ्रेंड्स, मु डॉक्टर प्रदीप कुमार पंडा आपण मानक मो चैनल को स्वागत करुच्ची। आज मु आपण मानक थंडा सर्दी छिंक हेले होमियोपैथिक की उपचार करि परिवे से संबंध रे सूचना देवी। जदि अत्यधिक थंडा हो जाइछि, बहुत जोरे छिंक होउछि एवं ज्वर मध्य होउछि, ताहले आपण एक नाइट 30 सकाळे 2 बुंदा, 2 पहर रे 2 बुंदा, राति 2 बुंदा एई क्रम रे नियंतु। छिंक बहुत शीघ्र बंद हो जिवो, ज्वर भी ठीक हो जिवो। जदि रोगी फैन चालू थुबो ताको बंद करने को कहिबे, आओ फैन बंद हो जिबा परे पुणी फैन चलेवा पई कहिबे। ताहले तांको हिपर सल्फ 200 सकाळे 2 बुंदा, 2 प्रहर 2 बुंदा, राति 2 बुंदा दियंतु। तांकर छिंक सर्दी सब बंद हो जिवो। जदि छिंक होउछि किंतु सकाळे सकाळे छिंक होउछि, सकाळे छिंक होउछि, अत्यधिक परिमाण रे छिंक होउछि, नाक रो जो झिल्ली से फुली जाइछि आ नाकरू अनवरत पूरा पानी भली श्राव होउछि। श्लेष्मा मोटा ही नथिबो, पूरा पानी भली पानी नाकरू बहिला भली बही जाउथबो। ताहले तांको एलियम सिपा 30 2 बुंदा दिन रे 3 थर खाइबा पूर्वरु दियंतो। जदि रोगी को प्रबल छिंक होउछि, अत्यधिक परिमाण रे छिंक होउछि, ताहले तांको आगारिकस 30 2 बुंदा दिन रे 3 थर खाइबा पूर्वरु दियंतु, सकाळे 2 प्रहर आओ राति। प्रबल छिंक मुख्य लक्षण थिबा बेले आपण आगारिकस 30 जदि काम न कला, ताहले साइक्लामेन 30 2 बुंदा दिन को 3 थर दे पारिबे खाइबा पूर्वरु। आपण सीधा सड़क जीभरे जदि रोगी नवा को पसंद करना, ताहले आपण टिके पानी 10-15 ml पानी रे 2 बुंदा मिसई दे पारिबे। आउ जदि अत्यधिक संवेदनशील शरीर होइथिबो, रोगी को औषध बहुत शीघ्र काम कला भली लागुथबो, ताहले तांको 2 बुंदा जगह 1 बुंदा देबे। 1 बुंदा लेखाएं 3 थर दबा परे भी जदि रोगी अत्यधिक संवेदनशील होइथिबे, ताहले होमियोपैथी सुगर पिल 30 साइज रो आपण सेइथरे औषध को मिसई 8टी लेखाए गुली दिन रे 3 थर दे पारिबे। ए थिला हमर सर्दी ही छिंक हवा संबंधी होमियोपैथिक उपचार। आपण एहाकू निज घरे जहार सर्दी छिंक ज्वर होउथबो एही उपचार नहीं पारिबे। एहा द्वारा आपण माने निश्चय उपकृत हेबे। रहुछि पुणी नुआ सूचना नहीं खूब शीघ्र मु आसीबी। रहुछि पुणी आपण मानक सहित देखा हबो आगामी एपिसोड रे पुणी नुआ हेल्थ टिप्स सहित। नमस्कार।